Good afternoon, students. I think I might have taught a few of you earlier in my clinics. In case I have not interacted with some of you, though I do recognize a few faces, then I'm Dr. Jaya Devendra. I'm a professor of ophthalmology, and I will be teaching you three topics, cataract, glaucoma, and squint. Out of these three, the first two, cataract and glaucoma, are extremely important. Not only from your exam point of view, but also from the knowledge that would be expected of you throughout your life as MBBS doctors. No matter in which branch you specialize, you should know a little bit about, or you should retain, what is cataract or what is glaucoma. So my advice would be that it would be nice if you people take notes. Nobody is to ask me for my PowerPoint ever. If you do, I would assume that you have either not been paying attention in class or you were absent, for both of which you will be suitably admonished by me. So if you want the notes, you may take them now while I'm teaching them. All right. Please come in. Stand here. Yeah. So in diseases of the lens, the one disease that we would be studying would be cataract. Okay. Since you have already started with a few of the diseases of other structures, cataract means that the crystalline lens that is in the eye is turning opaque. Okay, that is simple cataract. And one thing that you should have clearly in your mind, that normally, if any person lives to a ripe old age, they will get cataract, because it is an aging degenerative process. All right. Cataract is not a disease. Senile cataract. Senile cataract is not a disease. It is just an aging degenerative process. Just like our hair becomes gray, in the same way, the crystalline lens, for anybody who lives long enough, will slowly start to lose its transparency and become opaque. Okay? So, in some cases, cataract may manifest as a disease. All right. The person with, the one with the green bag. What did I say just now? Come and join them. Since you were so interested in looking at them, you may join them. So I was saying that in some cases, cataract may manifest as a disease. That means, instead of occurring late in life as a normal aging process, it may occur earlier in life, and it may be because of certain chromosomal abnormalities, trauma, metabolic disorders, toxic drugs, exposure to radiation. So there are lots of causes because of which cataract may develop at any age. So those are different types of acquired cataracts. Today I will be covering congenital cataract. Now, for the latecomers, my class starts at 2. All my lectures are approximately 55 minutes. Please come in, those who are roaming around outside. Since today was the first lecture, I'm excusing all of you. You can occupy the front two benches over there. Next time, please be seated 10 minutes in advance, because if you come late, I will spend some time scolding you. I will get disturbed, and then I will rush through my slides, which these people who have been here on time, why should they face that? Because of you people, okay? So please come in next time. Please be on time. You should be seated by 1:50. Please come. So, first of all, what all will I cover in the lecture today? I will be covering a little bit of the anatomy of the lens, because that is very important to understand cataract also. Okay? I will be covering a little bit of the embryology, or the development of the lens. And I will be covering
the causes of congenital cataract. Congenital means a cataract that is present since birth. I will also be covering, you will come in and stand inside, not wait outside, stand inside. Let everyone see the latecomers. I will also be covering the causes ki kyon kisi bachche ko paidaishi motia bind ho jata hai. So I will be covering the causes. Then we will cover sign symptoms. So obviously bachcha kya batayega, we will be covering the management. Okay, so anatomy of the lens, embryology of the lens, types of congenital cataract, jisme ki aapke kuch PG mein jo questions aate hain PG entrance exam mein, those will be covered, causes and the management. All right, introduction. So the crystalline lens is a transparent biconvex structure placed behind the iris in a saucer-shaped depression of the anterior vitreous called the patella fossa. Now, unfortunately, I've brought a pen drive, so I should have ideally kept a transverse section of the eye. So I don't have it right now, and I don't have a pointer either. So there must be some way where I can get a pointer here, though frankly I don't think so. Anyway, so you can see this white line facing me. Okay, that is the anterior part of the lens. Okay, it's going back. Anyway, so crystalline lens इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो protein है वो protein crystalline होता है, crystalline lens कहते हैं हम लोग. Biconvex structure है, मतलब कि अगर हम अपने lens का anterior surface देखें तो वो बाहर की तरफ convex है और posterior surface पीछे की तरफ convex है. ठीक है, it's like this. But अगर हम lens को सामने से देखेंगे तो हमको एक round disc shape की चीज दिखाई देगी. So those of you who have played sports, if you know discus कैसा होता है, exactly lens, या जिसने flying saucer देखा है, ठीक है? So flying saucer जिसमें aliens आते हैं, हम लोग को visit करते हैं, तो flying saucer का जो shape होता है, exactly वैसा lens का shape होता है. Of course that was a joke. We have not seen flying saucers, but how they are depicted otherwise. So it is anterior convex, posterior convex, but it is a whole disc shape thing. It is present behind the iris. You should know where the cornea is. आप लोग की पढ़ाई I think हो चुकी है, uveitis हो गया शायद, uveitis भी हो गया है, तो iris के पीछे है. Up till the lens हम anterior segment of the eye कहते हैं. Lens के पीछे there is a huge chamber of the eye filled with vitreous. तो lens के पीछे vitreous humor होता है, which is a gel-like substance. Lens के functions क्या है? To refract light and to provide accommodation. रिफ्रैक्ट लाइट का मतलब है कि व्हेनेवर वी लुक एट समथिंग, पैरेलल रेज दैट कम एंटर आवर आईज फ्रॉम एनी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, दे आर कन्वर्ज्ड एंड फोकस्ड ऑन टू द रेटिना. द टू मेन स्ट्रक्चर्स दैट हेल्प इन कन्वर्जिंग दीज आर द कॉर्निया एंड द लेंस. एनी वन ऑफ यू कैन गेस कि कॉर्निया एंड लेंस में से ज्यादा कन्वर्जिंग पावर किसका होता होगा? कॉर्निया. वेरी गुड, वेरी नाइस, गुड. कॉर्निया का ज्यादा होता है, अराउंड 45 डायोप्टर्स, लेंस का अराउंड 15 टू 18 डायोप्टर्स. ठीक है, तो लेंस हेल्प्स टू कन्वर्ज. सो ये रिफ्रैक्ट लाइट. प्रोवाइड अकोमोडेशन मीन्स व्हेनेवर वी लुक एट अ नियर ऑब्जेक्ट, रिमेंबर नियर ऑब्जेक्ट से पैरेलल रेज नहीं आती है, डाइवर्जेंट आती है. तो डाइवर्जेंट को कन्वर्ज करने के लिए और ज्यादा पावर चाहिए, तो हम अपने लेंस का शेप और कॉन्वेक्स करते हैं ताकि उसका कन्वर्जिंग पावर बढ़ जाए. दिस इज अकोमोडेशन. सो वी accommodate the lens so that we can see near objects. So the lens helps not only in seeing distant objects by refracting the rays, but also in providing accommodation. From now on, if I see anyone looking at these people standing here, they will join them. So you are next in line, okay? You either look at the board or you look at me. If you look at them, you will come and join them. And I'm noticing many. Yes, the girl in yellow, you will be joining them too. Okay? All right. The lens has no blood supply.
नाउ इट इज़ कॉमन सेंस कि अगर लेंस में ब्लड सप्लाई होगी तो वो ट्रांसपेरेंट नहीं हो सकता है. हाउ अमेजिंग इट इज़ दैट इन अ ह्यूमन आई देर आर स्ट्रक्चर्स विच आर एक्चुअली लिविंग स्ट्रक्चर्स. द लेंस कंटिन्यूज टू ग्रो थ्रू आउट लाइफ बट इट हैज़ नो ब्लड सप्लाई. Whatever we have learned till now, if it does not have blood supply, it should die. Hai na? Ischemia, necrosis and death. But no. God has provided very nicely that the cornea is transparent, aqueous humor is transparent, lens is transparent, vitreous is transparent. In fact, even the neurosensory retina is transparent. So where does the lens get its nourishment from? The aqueous humor meets its metabolic requirements and helps to carry off waste. The lens is suspended by zonules of Zinn. ये zonules of Zinn कहाँ होते हैं? जब भी हम लोग diagram बनाते हैं तो ऊपर और नीचे बना देते हैं. But please remember, this is a cut section through the lens. अगर आप lens को सामने से देख रहे हैं तो it is a disc and these zonules of Zinn, please sit down. These zonules of Zinn start from the हम लोग की earth का equator goes like this. It is horizontal. Okay? Please remember, because we will frequently be using terms like equator of the lens and this and that. So earth ka equator is like this. Lens ka equator, if the lens is like this, is like this. This is the equator of the lens. So zonules of Zinn, charo taraf, equator se aur equator ke thoda aage aur thoda piche se attached to the ciliary body rehte hai. So lens ki anatomy, agar hum uska transverse section dekhen to kya hai? It is composed of a capsule. तो ब्लू कलर का जो प्लेन ब्लू आप लोगों को बाहर एक पतला सा दिख रहा है, दैट इज द कैप्स्यूल ऑफ द लेंस. देन उसके जस्ट अंदर लेंस का एपिथीलियम है. इफ यू नोटिस केयरफुली इन द डायग्राम, यू विल नोटिस दैट द एपिथीलियम इज ओनली प्रेजेंट इन द एंटीरियर पार्ट ऑफ द लेंस. पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द लेंस में कैप्स्यूल है और लेंस के फाइबर्स दिख रहे हैं और लेंस न्यूक्लियाई है अंदर. ठीक है, कोई एपिथीलियम नहीं दिख रहा है. It has two surfaces, I already told you. Anterior surface is less curved, it has radius of curvature 10 millimeters. Posterior surface is more curved and its radius of curvature is 6 millimeters. Ye sara anatomy aap log se exam mein pucha jata hai. Equator of the lens is where the anterior and posterior surfaces meet here. Theek hai? So this around is the equator of the lens. It is the greatest circumference of the lens. The capsule is thick anteriorly, 14 to 21 microns. Now please see, we are talking in microns. How much is a micron? Can anyone tell me? 10 to the power of 6. Minus 6, huh? Minus 6, okay? So we are now talking in microns. So anteriorly, when ophthalmologists talk, so if I am telling my PG students, I will tell them, haan, tum log 6 o'clock pe anterior capsule pakdo, wahan moti hoti hai. Moti. So for us, 14 to 21 microns is moti. Why? Because if we compare it to the posterior part of the capsule, it is so thin, it is only 4 microns. And remember, ये जो posterior part of the capsule है, पीछे उधर आप लोगों को पूरा दिख रहा है, हम anterior capsule cataract surgery में anterior capsule को काट के निकाल देते हैं, अंदर से lens को निकाल देते हैं, posterior capsule को छोड़ देते हैं, which we call the capsular bag, okay? और उस पे हम लोग in artificial lens रखते हैं. अगर surgery में थोड़ी सी भी ऊंच नीच हो गई तो आपसे वो 4 माइक्रॉन्स की अगर पोस्टीरियर कैप्सूल टूट गई तो आप लेंस को जहां एक्चुअली सर्जरी में रखना चाहिए नहीं रख पाएंगे. देन वी ट्राई टू प्लेस इट हियर एंड देयर एंड अदर नॉन फिजियोलॉजिकल, बिकॉज दिस इज द फिजियोलॉजिकल पोजीशन ना. नेचुरल लेंस भी वहीं था तो हम आर्टिफिशियल लेंस को भी वहीं रखने की कोशिश करते हैं. तो हम वहां नहीं रख पाते हैं तो फिर देयर आर अदर प्लेसेस वेयर यू कैन पुट इट, बट देन यू हैव टू एक्सप्लेन इट टू द पेशेंट. Sometimes the patient's capsule anyway has a pre-existing hole or it is very thin. So anyway, the lens continues to grow throughout life. This I will just explain embryology. Then I will say, but I will explain it better. But you just remember ki lens fibers jo hai wo throughout life bante hai. And lens fibers bante kahan se hai? Jo anterior epithelium aap dekh rahe hai. Anterior epithelium upar equator aur niche equator ke aspas bhi hai. Theek hai aise? तो जो इक्वेटोरियल एपिथेलियल सेल्स हैं ये कंटिन्यूसली एंड प्री इक्वेटोरियल, इनफैक्ट इक्वेटोरियल एंड प्री इक्वेटोरियल जो एपिथेलियल सेल्स हैं ये कंटिन्यूसली थ्रू आउट लाइफ न्यू लेंस फाइबर्स बनाते रहते हैं. बाहर कैप्स्यूल है, उसके बाद एंटीरियर एपिथीलियम है, ये न्यू लेंस फाइबर्स बना रहे हैं और अंदर पहले से लेंस फाइबर्स हैं तो अंदर वाले कहाँ जाएंगे? वो और कंप्रेस होते जाते हैं. ठीक है,
those fibers keep getting more and more and more compressed. All right. And this compression initially is called nuclear sclerosis. ठीक है? So sclerosis just means a hardening of the lens. जितना बच्चों में lens soft and easily moldable होता है, उतना अब जैसे मेरी age में नहीं. I'm hanging this chashma. Why? Because मेरा lens अब उतना soft नहीं है. मैं कितना भी कोशिश करूँ, ciliary muscles contract करूँ कि मैं पास का ऑब्जेक्ट देख लूँ, तो मैं अकोमोडेट नहीं कर पाती हूँ. तो अब मुझे एक्स्ट्रा पावर चाहिए टू अकोमोडेट. बट बच्चों को जनरली पास का, दूर का, जो लोग ई मेट्रोपिक है वो लोग आराम से देख सकते हैं. ठीक है? सो दिस हार्डनिंग प्रोसेस में धीरे धीरे जो लेंस फाइबर्स कंप्रेस होते जाते हैं, इन्हीं में डीजनरेशन होकर अल्टीमेटली सिनाइल कैटरैक्ट बनता है. ठीक है? बट एनीवे, सो अडल्ट लेंस मेजर्स 9 मिलीमीटर टॉप टू बॉटम. ठीक है? इक्वेटोरियली 5 मिलीमीटर एंटीरियर पोस्टीरियरली, थिकनेस उसकी 5 मिलीमीटर है एंड इट वेज 255 मिलीग्राम. कभी किसी एग्जामिनर का मन किया तो आपसे वाइवा में पूछ सकते हैं, बिकॉज आप लोगों को एग्जाम केस जो लॉन्ग केस मिलेगा, 99% बच्चों को कैटरैक्ट मिलेगा. ठीक है? तो जब 150 का बैच होता है तो शुरू में तो ठीक है, कैटरैक्ट के साइन सिम्टम बताओ, आयरिश शैडो बताओ, ये वो होते होते फाइनली नॉर्मल क्वेश्चन, फिर लोग इस पे आ जाते हैं, अच्छा एनाटॉमी बताओ, कैप्सूल कहाँ होती है, एपिथीलियम एंटीरियर पोस्टीरियर दोनों होता है कि नहीं, यू नो दे, पोस्टीरियर एपिथीलियम कहाँ चला गया, दे विल आस्क यू दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन, सो पे अटेंशन. Different zones of the nucleus are according to the age at which the fibers are laid down. So, nuclei, बीच में nucleus होता है, उसके चारों तरफ cortex, फिर anterior epithelium और फिर capsule. ठीक है? Nucleus, cortex, anterior epithelium, capsule. Nucleus में आप लोग को जो mnemonic याद रखना है वो है FIA, EFIA, embryonic, fetal, infantile and adult. Embryonic, fetal, infantile and adult. Embryonic nucleus 3 months of gestation तक बनता है. ठीक है? 3 months से birth तक उसके ऊपर fetal nucleus बनने, embryonic nucleus कहीं गायब नहीं हो जाता है. ठीक है? Embryonic nucleus है, उसके बाद ऊपर से fetal nucleus बनने लगता है. तो यहाँ पे जो ये concentric circles दिखाए हैं, they have tried to show these different zones की ये embryonic nucleus है, fetal nucleus है. From birth till puberty, infantile nucleus होता है. Birth till puberty. Okay, the boy in the blue t-shirt, you're sleeping, stand up. Next time, don't eat so much, yeah? You're sleeping. No, you were sleeping. Your eyes were closed. You might be writing, but you stand up. You can't write with your eyes closed. I'm not that myopic either that I can't see whether your eyes are open or not. Adult nucleus जो है, वो puberty से rest of the life तक रहता है. So embryology and anatomy, let me go to this. Lens develops in the fourth week, around the fourth week of gestation. ठीक है? I don't know आप लोगों को कितना embryology याद है. Embryology is not a thing that children remember after first professional exam. ठीक है? But just imagine कि हम लोग का जो ब्रेन होता है उसको शायद प्रोसेंसेफलॉन कहते हैं. ठीक है? फ्रेंकली आई डोंट रिमेंबर मच एम्ब्रियोलॉजी आइदर, आई ओनली रिमेंबर द आई वाला पार्ट. सो प्रोसेंसेफलॉन इज द फोर ब्रेन. ठीक है? फोर ब्रेन. शुरू में जो एम्ब्रियो होता है वो ट्राइलैमिनर स्ट्रक्चर होता है. ट्राइलैमिनर मतलब एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म. ठीक है? तो जो फोर ब्रेन वाला पार्ट होता है उसमें कह लो कि साइड में दो आउट पाउचिंग से बन जाते हैं, विच आर कॉल्ड ऑप्टिक वेसाइकल. तो ये जो फर्स्ट डायग्राम में आप लोगों को बोला दिख रहा है, दिस इज द ऑप्टिक वेसाइकल. ठीक है? तो ये जो बना है ये न्यूरो एक्टोडर्म से बना है, प्लीज रिमेम्बर. ठीक है? सो द ऑप्टिक वेसाइकल इज मेड आउट ऑफ द न्यूरो एक्टोडर्म और उसके ऊपर सरफेस एक्टोडर्म है. सरफेस एक्टोडर्म, ऊपर सरफेस एक्टोडर्म है, न्यूरो एक्टोडर्म का आउट पाउचिंग दोनों तरफ बन गया, ये आंख बन जाएगा बाद में. ठीक है? एम्ब्रियो का आंख. सो एक दिखाया यहाँ पे. सो वो पार्ट ऑफ द, डोंट टॉक प्लीज, दैट पार्ट ऑफ द सर्फेस एक्टोडर्म विच इज नियर द ऑप्टिक वेसाइकल, उसके जो सेल्स हैं वो इलोंगेट और थोड़े से बड़े होने लगते हैं. जस्ट लुक एट द डायग्राम एंड दैट इज कॉल्ड द लेंस प्लकोड. लेंस प्लकोड ये फ्यूचर लेंस बनेगा. द इम्पॉर्टेंट थिंग इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि हमारे जो आंख का लेंस है वो सर्फेस एक्टोडर्म में बना है.
हमारे पूरे बॉडी में अगर एपिथीलियम कहीं भी होता है तो वो बाहर होता है, हमारे लेंस में, और एपिथीलियम के नीचे होता है बेसमेंट मेम्ब्रेन। हमारे लेंस में, अभी मैंने आप लोग को डायग्राम में दिखाया कि जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है कैप्स्यूल, वो बाहर है और एपिथीलियम अंदर है। ठीक है, क्यों एपिथीलियम अंदर चला गया, कैसे अंदर चला गया, वो आपको एम्ब्रियोलॉजी से पता चल जाएगा बहुत ही आसानी से। सो, क्या होता है कि जो ऑप्टिक वेसाइकल्स हैं दोनों इनवैजिनेट करने लगते हैं और ऑप्टिक कप बना देते हैं, और उनके ऊपर का जो सरफेस एक्टोडर्म है वो भी उसके साथ साथ इनवैजिनेट कर रहा है। देन यू गो टू द थर्ड डायग्राम, यू कैन सी ऑप्टिक वेसाइकल पूरा इनवैजिनेटेड है एंड सरफेस एक्टोडर्म फाइनली पिंच ऑफ होकर के एक पूरा गोल स्ट्रक्चर बना देता है। ये जो फर्स्ट छोटा सा ऊपर बना हुआ है ना, यू कैन सी फोर ब्रेन एंड दो साइड में ऑप्टिक वेसाइकल्स निकल रहे हैं। अब उसमें यू कैन बेटर सी कि, मैं बोल रही थी ना कि उन लोग ने ऑप्टिक स्टॉक नहीं दिखाया जो बाद में ऑप्टिक नर्व बन जाती है, उस वाले सेकेंड डायग्राम में उसमें बेटर दिखाया हुआ है। एनीवे, सो दिस इज अ लिटिल बिट, हाउ मेनी टाइम्स, ऑल राइट, नाउ लेट अस स्टार्ट विद कंजेनिटल कैटरैक्ट। सो cataract, like I told you, is an opacity of the lens. Congenital means that which is present from birth. Now, to make life easy, I am telling you from birth. Theek hai? Few of these will develop maybe a few months or maybe a year after birth or 2 years after birth. Toh tab hum log baat wahi rehti hai. Who is eating? At least share the food with me. Tiffin khol rahe ho, band kar rahe ho, kya kya karte ho tum log? ज्यादा खा के आ गए हो, सो रहे हो, हुज डब्बा वॉज दैट? देयर इज अ गर्ल हाइडिंग बिहाइंड द पिंक बैग, या यू स्टैंड अप, या यू, आई कांट सी यू, यू स्टैंड अप, आई वांट टू सी यू, या बोथ ऑफ यू स्टैंड अप, स्टैंड अप, खड़े रहो। एनीवे, सो congenital cataract, ठीक है, if present from birth, congenital, if developed shortly after birth, then developmental cataract. थोड़ा बहुत आप इसका etiopathogenesis देख सकते हैं, occurs in 3 in 10,000 live births, it may be bilateral or unilateral. Bilateral cataract है कि unilateral cataract है, ये prognosis पे बहुत depend करता है, ठीक है, इससे क्या prognosis होगा बच्चे का, that really, I'll just tell you one little thing, वो बाद में maybe, but I should tell you. रिमेंबर, हम लोग की आंख का जो ये जो विजन डेवलपमेंट है ना, इसका एक बहुत एक फिक्स्ड टाइम होता है। जैसे कि एक मैं अगर आप लोग को स्टोरी बताऊं कि एक बच्चा, उसको हम लोग एटलीस्ट बचपन में सुनते थे कि उसको वुल्फ उठा के ले गए थे और वो वुल्फ के साथ ही पला बढ़ा, तो ही वॉज फाउंड एट 7 years ऑफ एज, हेल्दी, बट ही यूज टू हाउल लाइक अ वुल्फ एंड ही यूज टू क्रॉल लाइक दैट। तो फाइनली 7 years तो छोटा ही होता है, बट उसको फाइनली ला करके जब कपड़े पहना के और लैंग्वेज सिखाने की कोशिश की गई तो वो सीख नहीं पाता था और वो ठीक से चल नहीं पाता था, वो वैसे ही चार पैर पे चलता था एंड ऑल दैट। सो पीपल, साइकोलॉजिस्ट एंड ऑल, दे वर वेरी अमेज्ड, दे यूज्ड टू थिंक कि मे बी देयर इज अ पर्टिकुलर टाइम ड्यूरिंग विच हम लोग सब चीज, कोई चीज बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। एंड अगर मैं एक बहुत जनरल और स्वीपिंग स्टेटमेंट दूं, तो मेरा जनरल और स्वीपिंग स्टेटमेंट ये होगा कि वाइल वी आर यंग, वट एवर वी लर्न इन आर चाइल्डहुड और वाइल वी आर यंग, इट इज सो ईजी टू लर्न एंड इट बिकम्स एन इंट्रेंसिक पार्ट फॉर अस। जैसे कि अगर आपने साइकिल चलाना बचपन में सीखा और आप जैसा सीखेंगे, और मैं आज इस एज में ओवर द एज ऑफ 50 years, इफ आई ट्राई कि मैं अब साइकिल चलाना सीखूं, तो हो सकता है मैं सीख भी जाऊं, बट आई नेवर हैव दैट काइंड ऑफ फ्लैम्बॉयंस एंड यू नो दैट विच अ चाइल्ड हु हैज लर्नड इट फ्रॉम से एज 3-4 और मे बी इवन 9-10, है ना? It will never be that. Why? Because our nervous system, our muscles, our whole body is very plastic. There is a plasticity. Plasticity matlab we can mold it and we can make it whatever we want to while we are young. There was a chess competition recently and one parent told me ki wo apne 7 saal ke bacche ko le gaye and they said ki hum log isko chess sikhwana chahte hain. They said thoda late ho gaya hai, the coaches told them. Hum log to 3-4 saal se
कोचिंग स्टार्ट करते हैं देन दे बिकम चेस प्रोडिजीज बट ठीक है इसको सिखा देंगे बट ही विल नेवर बिकम अ प्रोडिजी दे सेड दैट एंड दिस इज हियर इन जयपुर सो यू कैन इमेजिन इंटरनेशनल लेवल पे क्या स्टैंडर्ड होगा आजकल के यू नो प्रज्ञा नंदा एंड ऑल दोस चेस ग्रैंड मास्टर्स दे आर बेयरली 14, 15, 16, 17 दैट एज ग्रुप सो यू पीपल आर ऑलरेडी टू ओल्ड सो बट द गुड सी देयर इज अ गुड पॉइंट यू पीपल आर यंगर देन मी एटलीस्ट है ना भाई देर आर सो मेनी पीपल जो आपसे भी ओल्ड है ना तो आप लोग एटलीस्ट उतने तो यंग है तो खुश रहिए यू कैन स्टिल लर्न न्यू थिंग्स बट दिस इज वॉट आई एम ट्राइंग टू से सो वाई वॉट इज वॉट कनेक्शन डज इट हैव टू द आई हम लोग का 6 weeks to 6 months का एक क्रिटिकल पीरियड होता है आई के डिवेलपमेंट में अगर उस समय किसी कारण से बच्चे को लाइट का स्टिम्यूलस नहीं मिले द आई फॉरगेट्स टू सी फॉर एग्जाम्पल अगर एक बच्चा पैदा हुआ है कंजेनिटल कैटरैक्ट के साथ और उसका क्रिटिकल पीरियड में ऑपरेट नहीं हुआ कैटरैक्ट ठीक है तो अगर बाद में ऑपरेट होता है आपने ऑपरेट करके और लेंस डाल दिया अब तो उसकी आई एकदम नॉर्मल है क्योंकि उसका रेटना वेटना पहले से ही सब चीज नॉर्मल था आप जो चीज ओपेक थी वो आपने ट्रांसपेरेंट कर दी अब तो उसको दिखना चाहिए और हम देखते हैं कि उसको दिख नहीं रहा है सो दिस कंडीशन इज कॉल्ड एम्ब्लायोपिया ओके आई विल बी टीचिंग एम्ब्लायोपिया सेपरेटली बहुत मैंने एक बेसिक टाइप से एम्ब्लायोपिया बताया है बट मैं आप लोग से एक क्वेश्चन बस पूछना चाहती हूँ सिट डाउन बोथ ऑफ यू डोंट ओपन टिफिन्स ओके आई एम टॉकिंग हियर अबाउट बायोलैटरल एंड यूनिलैटरल कैटरैक्ट आप लोगों को ग्रुप ए ऑल ऑफ देम सिटिंग देयर क्या लगता है कि बायोलैटरल कैटरैक्ट में एम्ब्लायोपिया की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती होगी कि यूनिलैटरल कैटरैक्ट में एनी वन इन ग्रुप ए ग्रुप बी ग्रुप ए डजंट वांट टू आंसर ग्रुप बी यू हैव टू टेक अ गेस जस्ट टेक अ गेस बी फ्री बायोलैटरल में इक्वल ओके यू गाइज हैड अ चांस टू से समथिंग डिफरेंट बायोलैटरल इक्वल यू कुड हैव सेड यूनिलैटरल तो कोई एक ना एक तो करेक्ट होता है एज इट हैपेंस कोई भी नहीं करेक्ट है यूनिलैटरल में बहुत ही डेंस एम्ब्लायोपिया होता है एंड आई विल एक्सप्लेन व्हाई लेटर ठीक है बट अ यूनिलैटरल कैटरैक्ट को ज्यादा इमरजेंसी कंजेनिटल कैटरैक्ट को ज्यादा इमरजेंसी में ऑपरेट करना चाहिए एज कम्पेयर टू अ बायोलैटरल दो ऑफकोर्स देर आर अदर फैक्टर्स बट एक जनरल सो मतलब यू नो व्हाई आई टेल यू ऑल दीज थिंग्स कल को आप लोग को गॉड फॉरबिड कोई दिख जाए किसी जान पहचान का कोई है बच्चे को कैटरैक्ट है कुछ तो आपको आइडिया होना चाहिए कि अब ये तो ये ना लगे नहीं नहीं अभी क्या मोतिया है नहीं कोई नहीं आप मोतिया बिंद का तो बुढ़ापे में ऑपरेशन होता है वो बुढ़ापे में कराइएगा भले बच्चा ऐसे ऐसे कर रहा है उसको कुछ नहीं दिख रहा है ठीक है तो इस तरह का आप लोग गलत इन्फॉर्मेशन नहीं बता दें सो दैट्स व्हाई आई ट्राई टू गिव दीज लिटिल क्लिनिकल टिप्स सो दैट यू रिमेंबर इट नो मैटर विच ब्रांच यू डू योर पोस्ट ग्रेजुएशन इन So common causes are genetic mutation, chromosomal abnormalities, metabolic disorders and intrauterine infections. Okay. So it could be maternal cause or it could be a cause related to the child. So chromosomal abnormalities mein aap log rakh sakte hain kaun si aisi abnormalities hain jisme bacche ko cataract ho sakta hai congenital down syndrome we all know about down we probably all seen some child with down syndrome it's a common edwards syndrome kreidu-chat syndrome at least teen aap log rat lijiyega systemic metabolic associations like galactosemia galactose level high in the blood theek hai lowe's syndrome hypoparathyroidism now remember hypoparathyroid gland raises the blood calcium level so hypoparathyroidism means लो कैल्शियम लेवल्स ओके आपको बाद में आप लोग एक तरह का कंजेनिटल कैटरैक्ट पढ़ेंगे जहां देखेंगे कि अगर मदर का कैल्शियम लेवल लो है तो बच्चे को कंजेनिटल कैटरैक्ट हो जाता है सो हाइपोपैराथायरॉयडिज्म हाइपोग्लाइसीमिया हाइपरग्लाइसीमिया सो आप लोग एक दो इसमें से लोए सिंड्रोम याद रख लेना गैलेक्टोसीमिया याद रख लेना हाइपो हाइपरग्लाइसीमिया ईजी है याद करना हाइपोपैराथायरॉयडिज्म इंट्रायूट्राइन इन्फेक्शंस लाइक कंजेनिटल रूबेला नाउ कंजेनिटल रूबेला का वैक्सीन या रूबेला के अगेंस्ट हम लोग वैक्सीन लगवाते हैं यस सर नो कौन सा
थैंक गॉड फ्यू स्टूडेंट्स नो, बाकी को नहीं पता है क्या? पता है ना MMR लगता है, आई होप. ठीक है, सो MMR लगता है, मम्स मीजल्स एंड रुबेला. सपोजिंग नहीं लगा, माँ को हो गया, आप लोग को क्या लगता है कि किस ट्राइमेस्टर में माँ को रुबेला इन्फेक्शन होगा तो बच्चे की आंख पे सबसे ज्यादा बुरा असर पड़ेगा? फर्स्ट ट्राइमेस्टर, वेरी गुड. बिकॉज आई जस्ट मेंशन्ड व्हेन आई वाज शोइंग यू एम्ब्रियोलॉजी, आई वाज शोइंग यू अराउंड फोर्थ वीक ऑफ जेस्टेशन, है ना. फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आंख बन रही है, तो जब वो बन रही है उस समय उस पर कोई टॉक्सिक इम्पैक्ट होगा तो जो चीजें बन रही हैं वो गड़बड़ बन जाएंगी. एक बार आंख बन चुकी है तो टॉक्सिक इम्पैक्ट, अब तो वो बन चुकी है ना, वो स्ट्रक्चर्स बन चुके हैं, ठीक है. हाँ, लेंस मैंने आपको बताया बनता जाता है, तो लेंस में आप बाद में कभी कभी देख सकते हैं. बट फ्रेंकली आई थिंक आफ्टर 6 weeks इन कंजेनिटल रुबेला द वायरस कैन नॉट पास द ब्लड प्लेसेंटल बैरियर और वट एवर, और सॉरी नो, इट मे पास दैट, इट cannot पास द कैप्स्यूल ऑफ द लेंस आफ्टर 6 weeks. सो फर्स्ट ट्राइमेस्टर इज अ गुड आंसर, एनी वे अ सेफ आंसर. उसके बाद अगर मदर को हो तो बच्चे को कम रिस्क है, एटलीस्ट फॉर द लेंस, क्योंकि रुबेला में एज फार एज आई रिमेंबर और बहुत सारी चीजें हो जाती है. आई थिंक पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस हो जाता है, और माइक्रोसेफली आंख का ही है वो तो, डेफनेस हो जाती है, मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है. तो कंजेनिटल रुबेला की जो और चीजें हैं मे बी वो हो जाती हूँ, बट एटलीस्ट फॉर द लेंस फर्स्ट ट्राइमेस्टर इज द वर्स्ट. CMV, साइटोमेगलोवायरस इन्फेक्शन, टॉक्सोप्लाज्मोसिस एंड वैरिसेला. अदर कॉजेज मैटर्नल मैल न्यूट्रिशन, ठीक है, मैल न्यूट्रिशन. कई बार हम हिस्ट्री लेते हैं, बच्चा कैसे पैदा हुआ, कुछ बर्थ ट्रॉमा था क्या, अगर हम देखते हैं कंजेनिटल कैटरैक्ट, यू जस्ट लुक एट द मदर ऑल्सो ना, मे बी वेरी पुअर सोशियो इकोनॉमिक ग्रुप, मैल न्यूट्रिशन. एंड आई जस्ट टोल्ड यू लो लेवल्स ऑफ विटामिन डी एंड कैल्शियम कैन कॉज कंजेनिटल कैटरैक्ट. इंजेक्शन ऑफ ड्रग्स और एक्सपोजर टू रेडिएशन, मदर ने कोई ड्रग ले लिया. रिमेंबर इन प्रेगनेंसी बिफोर प्रिस्क्राइबिंग एनी ड्रग्स, द गर्ल्स वेन एवर यू आर प्रेगनेंट एंड द बॉयज टू योर वाइव्स, बिफोर प्रिस्क्राइबिंग एनी ड्रग्स स्पेशली इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर, द कॉन्सिक्वेंसेज विल बी वेड बाय द अटेंडिंग गायनेकोलॉजिस्ट. कितना फायदा कितना नुकसान, क्योंकि इवन दो सम ड्रग्स आर एब्सोल्यूटली इन द सेफ कैटेगरी, वी स्टिल डोंट नो, ठीक है ना. तो कोई भी ड्रग, पैरासिटामोल लाइक इज सेफ, है ना. सो इफ समबडी वुड आस्क मी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कि मैम बुखार हो गया खा ले, तो आई वुड से कि हाँ ठीक है, अब नहीं उतर रहा है तो खा लो, एक गोली खा लो, ठीक है. बट प्रोबेबली आई वुड नॉट से कि हैव टेट्रासाइक्लिन और समथिंग लाइक दैट, है ना. सो इंजेक्शन ऑफ ड्रग्स, समटाइम्स पीपल जस्ट डोंट नो, दे टेक ड्रग्स एंड देन द चाइल्ड इज बॉर्न विद सम कंजेनिटल डिफेक्ट. एक्सपोजर टू रेडिएशन इज अ कॉमन कॉज. एनीवे, presentation is with leukocoria or white pupillary reflex. Leukocoria stands for white pupillary. Leuco is white and coria is pupil. Coria term pupil ke liye use hota hai, na? And isochoria, different size of the pupil. Anyway, lots of other things. So leukocoria means white pupil. Aapko bachcha jo dikhega, अगर आप नॉर्मली एक दूसरे को देखें, देखिए आप लोग एक दूसरे की आंखों में, देखिए प्यूपल किस कलर का दिख रहा है, देखिए घुमाइए सर, देखिए, देखो चश्मा उतारोगे तब तो दिखेगा, देखो देखो, ब्लैक मत बोलना, ब्लैक क्या, ब्लैक तो नहीं है, तुम मेरी आंखों में देख लो, तुम उठ भी नहीं रही हो, देखो उसके सामने वाले लड़के की आंखों में देखो, क्लास में मजा नहीं आ रहा था, आंख में देखने को बोल दिया, कितने खुश हो गए सब लोग. एनीवे, ब्लैक ठीक है, ब्लैक. रिमेंबर जेट ब्लैक टर्म कभी मत यूज करना, वो एफेकिया में हम यूज करते हैं. आई थिंक आई माइट हैव टोल्ड यू इन क्लिनिक्स, ब्लैक ऑलमोस्ट ब्लैक दिखता है, ठीक है. आप बच्चे जिसको कंजेनिटल कैटरैक्ट है उसका प्यूपल देखेंगे तो वो व्हाइट दिखेगा, ठीक है. लेकिन हर व्हाइट प्यूपल कंजेनिटल कैटरैक्ट, आई एक्चुअली नो ऑफ अ चाइल्ड हु वॉज पोस्टेड फॉर सर्जरी फॉर कंजेनिटल कैटरैक्ट एंड इट वॉज रेटिनोब्लास्टोमा. ओ माई गुडनेस, आई मीन हाउ दिस मिस्टेक हैपेंड, बट आई नो दिस हैपेंड. सो एनीवे, सो रेटिनोब्लास्टोमा इज अ ट्यूमर ऑफ द रेटिना, वो पीछे से आता है, वो भी व्हाइट प्यूपलरी रिफ्लेक्स देगा.
रेटिनो आप लोग ये रटना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपसे ल्यूकोकोरिया का डीडी पूछा जाएगा वाइवा में, ठीक है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेटिनोपैथी ऑफ प्री मेच्योरिटी. जो प्री मेच्योर, भाई बात कौन कर रहा है, बात यहां मैं करूंगी, जब मैं क्वेश्चन पूछूंगी आपको जितना मन है आप बोल सकते हैं, अदरवाइज ध्यान से सुनिए. लगातार बोल रहा है कोई बच्चा, लड़का कोई बोल रहा है यहाँ पे, क्या बकबक कर, मास्क निकलवा देंगे सबका, क्या मतलब, क्या बोल क्या रहे हो तुम लोग लगातार, मुझसे पूछो ना कुछ पूछना है तो. वैसे भी अंदर मास्क में बड़ बड़ बगल वालों को भी नहीं समझ में आएगा क्या बोल रहे हो. रेटिनोपैथी ऑफ प्री मेच्योरिटी इज जो बच्चे प्री मेच्योर पैदा होते हैं जिनको की हाई डोज ऑफ ऑक्सीजन और जिनका बर्थ वेट सर्टन 150 या किसी से कितने से कम होता है भाई आरओपी में वेट, 2.5 kg से कम होता है, तो उनमें जो रेटिना है उसमें बहुत फाइब्रोवैस्कुलर प्रोलिफरेशन हो जाता है, ठीक है? और वो मैस अगर मतलब लेंस तक आ जाए प्रोलिफरेट बहुत ज्यादा होके तो वो भी वाइट लगेगा. परसिस्टेंट हाइपरप्लास्टिक प्राइमरी विट्रियस, प्राइमरी विट्रियस गायब हो जाता है अगर वो रह जाए किसी कारण से, तो उसको हम लोग परसिस्टेंट हाइपरप्लास्टिक प्राइमरी विट्रियस कहते हैं. तो ये भी वाइट लगता है. टॉक्सोकैरियोसिस इज एन इन्फेक्शन. एस्ट्रोसाइटोमा, एस्ट्रोसाइट सेल्स होते हैं ऑप्टिक नर्व में कह लीजिए, और उनका ट्यूमर वुड बी एन एस्ट्रोसाइटोमा. एनीवे ये फ्यू है. आप लोग को डीडी 10 आने चाहिए और याद कर लीजिएगा, इधर उधर से देख लीजिएगा, नॉरीज डिजीज है वो. मॉर्फोलॉजी ऑफ, फिर कोई बोल रहा है, हर लाइन पे एक उसकी टिप्पणी है भाई. ये जो थर्ड रो में लड़के बैठे हैं इसमें से कोई है क्या? क्यों बोले जा रहे हो? फिर बोल रहे हो, आई एम नॉट डेफ, आई विल स्टॉप टीचिंग, आई विल टेक द अटेंडेंस एंड गो, एंड देन यू पीपल विल बी बीटन अप बाय द रेस्ट ऑफ द क्लास एंड आई विल हैव अ नाइस टाइम. Don't talk. I'm just being very nice in the because it's my first class. I'm not very nice otherwise. I'm very strict. Okay? I know it is these two rows, Mrs. Somebody. I know that. I will not give attendance to both the rows. You can take a chance with me. And I'll not give attendance for my next 10 classes. You can go to the principal if you wish to. Nuclear cataract. न्यूक्लियर कैटरैक्ट मीन्स न्यूक्लियस आपने देख लिया है बीच में होता है. न्यूक्लियर कैटरैक्ट वुड अफेक्ट द सेंट्रल पार्ट ऑफ द लेंस, ठीक है? न्यूक्लियर कैटरैक्ट है. इट मे इन्वॉल्व द एम्ब्रियोनिक, मैंने आप लोगों को एफईआर निमोनिक बताया था, एम्ब्रियोनिक और फीटल न्यूक्लियस, मे बी डेंस और पल्वरुलेंट. पल्वरुलेंट का मतलब होता है पाउडर लाइक, पल्वराइज कर देना किसी चीज को. पल्वराइज द टर्म मीन्स टू बैश समथिंग एंड पाउडर इट, ओके? So pulverulent may be associated with microphthalmos. Microphthalmos is a small eye. The whole eye is small. मैंने यहाँ पे कुछ types of आप लोगों को congenital cataract बताए. अगर exam में congenital cataract पे short note आएगा, अगर आपको इससे ज़्यादा मिलते हैं किताब में, जैसे मैंने coralliform, floriform ये सब नहीं cover किया है, आप सारे mention करेंगे और हर के बारे में एक दो line लिखेंगे, ठीक है? Coronary cataract. It lies in the deep cortex and surrounds the nucleus like a crown. Coronary Coronation has to do with kings. अगर आप यहाँ पे देखें उस वाले में तो आप देख रहे हैं it is like a crown shaped. उसका बीच का जो part है वो clear है. आप बीच में देखिए lens clear है, इसलिए dark दिख रहा है. और जो cataract है वो whitish दिख रहा है और बाहर वाला lens भी clear है. तो central part of the clear nucleus को it surrounds like a crown like that. Okay? Blue dot cataract. आप लोग से अगर PG entrance exam में, अब तो आप लोग का शायद next होगा, God knows. अगर जैसे बुढ़ी दादी लोग नहीं होती हैं, कोई भी घर में कहीं भी बात करे उनको हर चीज में टिप्पणी देनी है. यहाँ पे एक बुढ़ी दादी बैठी हुई है, आप लोग का नेक्स्ट एग्जाम नहीं होगा. अरे वो का दूध देखो कैसे हो रहा है, वो देखा. जो अभी बुढ़ी दादी है तुम अभी इस उम्र में ऐसे हो बेटा, तो तुम बाद में तो मतलब अपने बच्चों को तो पागल कर दोगे. लगातार बोल रहा है, मतलब मैंने हाउ इरिटेटिंग यू आर. आई वुडंट बी एबल टू स्टैंड यू इन माय हाउस फॉर 1 मिनट, 1 आवर मे बी. नहीं होगा. सो ही इज जस्ट कमेंटिंग ऑन एवरी लाइन. फॉर हेवन सेक जस्ट जिप योर माउथ. अगर आप लोग से
अब तो मुझे कुछ बोलने में भी मतलब मुझे लग रहा है अब ये फिर बोलेगा फिर मुझे गुस्सा आएगा. दिस इज लाइक अ नेवर एंडिंग थिंग. हु इज इट? आई हैव माई सस्पिशंस. एनी वे बेटा चलो वाइवा में तो आओगे तुम लोग. चलो एनी वे, सो आप लोग से एग्जाम में शायद ये पूछा जा सकता है कि विच इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ कंजेनिटल कैटरैक्ट दैट डज नॉट कॉज विजुअल डेफिसिट. ठीक है, और उसका जवाब दैट डज नॉट कॉज विजुअल, उसका जवाब है ब्लू डॉट कैटरैक्ट. ओके, लैमिलर कैटरैक्ट आपसे एग्जाम में अकॉर्डिंग टू बुद्धि दादी नेक्स्ट नहीं होगा तो चलो जो भी एग्जाम होगा आप लोग से एग्जाम में ये पूछा जाता है विच इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ कंजेनिटल कैटरैक्ट दैट कॉजेज विजुअल डेफिसिट, तो वो होगा लैमिलर कैटरैक्ट. ओके, ऑल राइट. सो लैमिलर कैटरैक्ट को जोन्यूलर कैटरैक्ट भी कहते हैं. आप में से आप लोग को अगर कंजेनिटल कैटरैक्ट के किसी टाइप पे शॉर्ट नोट आएगा तो वो यही वाला होगा, इसके अलावा किसी टाइप पे नहीं आ सकता है. ठीक है, सो लैमिलर और जोन्यूलर कैटरैक्ट, इसका नाम लैमिला इसलिए है लैमिलर क्योंकि ये लेंस के किसी एक लैमिला को ही अफेक्ट करेगा, बाकी अंदर जैसे कॉरोनरी था ना तो वो ऐसे आपने देखा था एक स्ट्रिप लाइक था. ठीक है, लैमिलर जो होगा लेंस का वो पूरा लैमिला ओपेक होगा. अगर आप सामने से देखेंगे तो आपको एक डिस्क लाइक व्हाइट दिखेगा, लेकिन एक्चुअली अगर हम स्लिट लैम्प पे उसका सेक्शन बनाएंगे तो सेंट्रल पार्ट ऑफ द न्यूक्लियस विल बी क्लियर, दिस लैमिला विल बी अफेक्टेड एंड देन बाहर वाला अगेन लेंस वुड बी क्लियर. ठीक है, मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ कंजेनिटल कैटरेक्ट कॉजिंग विजुअल सिम्टम्स. कैसे कैसे हो सकता है? इट मे बी इनहेरिटेड एज एन ऑटोसोमल डोमिनेंट कंडीशन. इट मे बी एसोसिएटेड विद विटामिन डी डेफिशिएंसी, सो लॉट्स ऑफ डीज, ए डी, विटामिन डी डेफिशिएंसी, मटर्नल रूबेला इन्फेक्शन, इट कुड बी. ठीक है, सो इट अफेक्ट्स वन पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट लैमिला ऑफ द लेंस. Lens fibers inner and external to the zone of cataract are clear. May be associated with radial extensions called riders. तो जैसे ऐसे कैटरैक्ट है और हम सामने से स्लिट लैम्प पे देख रहे हैं, सामने से, ठीक है, लाइट सामने से डाल रहे हैं, सेक्शन नहीं बना रहे हैं, तो इस कैटरैक्ट में से ऐसे ऐसे हम लोग को लाइक बाइसिकल स्पोक्स, ऐसे ऐसे स्पोक्स निकले हुए दिखाई देंगे विच आर कॉल्ड राइडर्स. इफ यू सी राइडर्स, राइडर्स आर पैथोग्नोमोनिक. पैथोग्नोमोनिक का क्या मतलब होता है दादी? नो दादी, ओनली लाइक्स टू कॉमेंट. ऐसे ऐसे कुछ पूछ लो कि दादी आज क्या खाएंगी तो डिसाइड नहीं कर पाएंगे. ओके, सो पैथोग्नोमोनिक मीन्स कि अगर ये साइन मिल रहा है तो यही बीमारी है. ठीक है ना, सो पैथोग्नोमोनिक है अगर राइडर्स, मतलब कि वो लैमिलर ही कैटरैक्ट है. सो ये जो फर्स्ट फोटोग्राफ है इसमें आपको सामने से दिख रहा है तो आप देख रहे हैं कि वो एक डिस्क लाइक दिख रहा है और उसमें से राइडर्स दिख रहे हैं. अब ऑब्वियसली व्हेन दे से राइडर्स एंड बाइसिकल स्पोक्स, इट इज नॉट कि एग्जैक्टली एकदम यूनिफॉर्म मिलेगा, इतने ही मिलते हैं. वो तो डायग्राम है, ये भी डायग्राम है, बट इसमें इन लोग ने सामने से दिखाया है कि डिस्क लाइक दिखेगा और अगर हम स्लिट लैम्प का सेक्शन लेंगे तो एक लैमिला अफेक्टेड है. सुचूरल कैटरैक्ट, ये वाई शेप सूचर दिख रहा है. आप लोग अगर गूगल करेंगे तो आपको और बहुत अच्छे सुचूरल कैटरैक्ट के फोटोज शायद मिल जाएं. माय पावर पॉइंट इज प्रोबेबली 9 or 10 years ओल्ड, सो उस जमाने में मुझे शायद यही फोटो मिली होगी. एनीवे, इन दिस कैटरैक्ट, ये जो सुचूरल कैटरैक्ट है सेक्शन सी, ये आप लोग को क्या लगता है, एंटीरियर वाई सूचर में हो रहा है कि पोस्टीरियर वाई सूचर में? वाई Why? Why? Good. Because it is erect. Very good. So some people were paying attention. Good. Oil drop cataract. देखो ये जो है ना, अब जैसे oil drop cat. Hi. He told me to press. I don't know where for it to go back. Frankly, it doesn't go back. Oh. एनीवे, ऑयल ड्रॉप कैटरैक्ट भी आपके पीजी के एग्जाम में आता है. किस कंडीशन में मिलता है? द आंसर इज गैलेक्टोसीमिया.
गैलेक्टोसीमिया जिन बच्चे को है उनमें सेंट्रल ओपेसिटीज मिलेंगी, सामने से देखने में लगेगा जैसे लेंस के ऊपर एक ऑयल की बूंद गिराई हुई है। एंटीरियर पोलर कैटरैक्ट, पोलर एंटीरियर पोलर और पोस्टीरियर पोलर कैटरैक्ट बहुत विजुअल डेफिसिट कराते हैं बिकॉज एकदम सेंट्रल पार्ट में होते हैं और एकदम कैप्सूल और एंटीरियर पार्ट ऑफ द लेंस को इन्वॉल्व करते हैं। पोस्टीरियर पोलर जो कैटरैक्ट होता है ना वो हम लोग को अडल्ट में भी मिलता है, और पोस्टीरियर पोलर कैटरैक्ट की ये खासियत है कि वो कैप्सूल से इतनी बुरी तरह से चिपका रहता है कि हम कई बार उसको निकालते हैं तो पीछे कैप्सूल में होल होता है। तो हम जब भी पोस्टीरियर पोलर कैटरैक्ट के पेशेंट्स को ऑपरेट करते हैं हम उनको पहले बता देते हैं कि हो सकता है कि आपके जो झिल्ली है हम उस पर लेंस ना रख पाए क्योंकि पीछे उसमें बहुत बड़ा हो सकता है हमें छेद मिले, हम अभी नहीं बता सकते। दैट मीन्स हम लोग कैटरैक्ट सर्जरी के पहले पोस्टीरियर पोलर कैटरैक्ट के पेशेंट से हाई रिस्क कंसेंट लेते हैं। मेम्ब्रेनस कैटरैक्ट हो सकता है। मेम्ब्रेनस कैटरैक्ट में क्या होता है कि ऑलमोस्ट द होल लेंस मैटर बिकम्स एब्जॉर्ब्ड एंड ओनली अ वेरी थिन मेम्ब्रेन काइंड ऑफ थिंग, और बहुत चिपकी रहती है वो कैप्सूल से, वैसा बचता है। ठीक है, इट मे बी अ टोटल कैटरैक्ट, द होल लेंस इज ओपेक। ठीक है, तो किसी भी तरह का आपको कैटरैक्ट मिल सकता है, अदर टाइप्स आर ऑल्सो देयर, यू कैन सी इन योर बुक्स। मैनेजमेंट ऑफ कंजेनिटल कैटरैक्ट, हिस्ट्री टेकिंग इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। यू नाउ दैट यू आर नॉलेजेबल अबाउट किन कॉजेज से हो सकता है, यू विल इंक्लूड दोज इन योर हिस्ट्री। लाइक नाउ यू नो मटर्नल इन्फेक्शन से आप माँ से क्या क्या पूछेंगे, क्या क्या पूछेंगे माँ से, कोई बच्चा बता सकता है? एनीबडी, बच्चा बच्ची? हाँ बेटा बोलो। हाँ रूबेला, वैक्सीन लिया है कि नहीं पूछ सकते? वेरी गुड। और क्या माँ से हिस्ट्री लेंगे? तुम तो बैठ गई, तुम ही से पूछ रहे थे। हाँ भाई मुझे बताओ ना, हाथ उठा के, आपस में क्यों, तुम दोनों उठ जाओ, खड़े हो जाओ। तुम दोनों नहीं हो बुढ़ी दादी, मैं ये नहीं कह रही हूँ, पर तुम लोग अभी क्या आपस में क्या बात कर रहे हो, तुम ही दोनों से पूछ रहे हो, तो मुझे बताओगे ना, हाथ उठाओगे मुझे बताओगे कि एक दूसरे को बता रहे हो? अजीबो। हाँ बताओ। हैं? हाँ, मेल न्यूट्रिशन की हिस्ट्री क्या बेटा? हम लोग एक जनरल फिजिकल अपियरेंस लिखते हैं ना, जब जनरल हिस्ट्री लिखते हैं तो वो तो हम देख लेंगे, और कोई हिस्ट्री लेंगे? हाँ हम करा सकते हैं, पर अब हो सकता है उसका ठीक हो गया हो, क्यों बच्चा पैदा हो गया, अब उसको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में क्या था। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर बच्चे में देखेंगे, बिल्कुल, वी विल डू इन्वेस्टिगेशन, बच्चे में देखेंगे। माँ के लिए पूछ सकते हैं कि हाँ कोई पैराथायरॉयड डिजीज है, ऐसा कुछ नहीं था? वेरी गुड। और कुछ? वेरी गुड। ड्रग हिस्ट्री लेंगे माँ से, इन्फेक्शन की हिस्ट्री लेंगे, ठीक है, माँ को कोई इन्फेक्शन हुआ था कि नहीं उसकी हिस्ट्री लेंगे, राइट। फैमिली हिस्ट्री लेंगे, वेरी गुड। फैमिली हिस्ट्री, एक्चुअली ये चीज, वेरी गुड, व्हाट्स योर नेम? वेरी गुड दक्ष, सिट डाउन, ही रेज अ वेरी गुड पॉइंट। एक्चुअली आई स्किम्ड इट, जो शुरू में मैंने यूनिलैटरल और बायलैटरल आप लोगों को बताया था कि कौन सा कितना होता है। एक्चुअली जनरली कंजेनिटल कैटरैक्ट स्पोरैडिक होता है, ठीक है, बहुत कम में हम लोगों को फैमिली हिस्ट्री मिलती है। पूरा ब्रह्मांड दिख गया बेटा मुझे, खड़े हो जाओ, नींद आ रही है, मुंह धो के आओ, जाओ जाओ धो के आओ, जाओ 7 बार धोना, जाओ। सो लेकिन ऑटोसोमल डोमिनेंट मैंने बताया है, कई में फैमिली हिस्ट्री मिलेगी और एकदम सेम सेम मिलेगी, पेरेंट्स में भी कंजेनिटल कैटरैक्ट था हुई है, तो फैमिली हिस्ट्री इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। हेरिडिटरी होते हैं फैक्टर्स, ठीक है, विच आई डिड नॉट कवर इन द इटियोपैथोजेनेसिस, बट आप लोग के पास है खुराना, आप लोग पढ़ेंगे। ऑक्यूलर एग्जामिनेशन में हम लोग डेंसिटी एंड मॉर्फोलॉजी ऑफ द ओपेसिटी असेस करेंगे। अब जो मैंने आप लोग को उस टाइम बताया था एम्ब्लायोपिया, उसी लिए डेंसिटी और मॉर्फोलॉजी को हम लोग असेस करेंगे, बिकॉज जो जितना ज्यादा डेंस कैटरैक्ट है, और डेंसिटी कैसे असेस कर सकते हैं, स्लिट लैंप एग्जामिनेशन से या ऐसे एग्जामिनेशन से, ठीक है, इनडायरेक्ट से भी हम कर सकते हैं, डायरेक्ट से हम लोग, एक्चुअली हम लोग जब प्यूपल डायलेट करते हैं ना, किसी का भी करें डायलेट, और उसके बाद हम लोग उसमें लाइट डालते हैं, वेदर हम इनडायरेक्ट से डालें या हम डायरेक्ट ऑफ्थैल्मोस्कोप से डालें, तो हम लोग को पीछे से रेटिना का ग्लो दिखता है रेड कलर का, द लाइट इज रिफ्लेक्टेड ऑफ फ्रॉम द कोरॉइड एंड द रेटिना, राइट। एंड धो के आऊ, कहां से धो लिया तुमने, वहां तो गए भी नहीं तुम,
मुझे दिख रहा था यहाँ से. अच्छा चलो, दो आई फाउंड इट वेरी स्वीट. इसने अपना मुंह ढक लिया था. एज सून एज ही सॉ मी लुकिंग एट हिम, इसने ढक लिया था. आई शुड नॉट हैव आस्क्ड हिम टू वॉश हिज फेस. व्हाट्स योर नेम? है नाइस नेम. सिट डाउन. वेरी स्वीट. योर एटीट्यूड वॉज वेरी स्वीट. मुस्कुराते हुए गया, मुस्कुराते हुए आया. अच्छा लगा मुझे. चलो नाइस. मॉर्फोलॉजी भी हम असेस करेंगे. मॉर्फोलॉजी से हमारा मतलब है शेप साइज, उसका मतलब वो कैसा है. ठीक है. क्यों मॉर्फोलॉजी असेस करेंगे? क्योंकि अब आप लोग ज्ञानी हैं, आपको मालूम है मैडम ब्लू डॉट है, नो विजुअल डेफिसिट, नो नीड टू बी ऑपरेटेड. मैम लैमुलर है, विजुअल डेफिसिट, वी नीड टू ऑपरेट. सो नाउ यू नो, ठीक है, कि वो कैसा है उसका और डेंसिटी कितनी है. अगर वेरी डेंस है तो हमको पीछे से रेटना का कोई व्यू नहीं दिखेगा क्योंकि सामने इतना ओपेक चीज़ है. लेस डेंस बट विजुअली सिग्निफिकेंट हम किसको कहेंगे? अगर इट इज ग्रेटर देन 3 millimeters इन डायमीटर एंड फंडस इज ओनली विजिबल विद इनडायरेक्ट ऑफ्थैल्मोस्कोप. पता नहीं मैंने ये क्यों लिखा है इतना. एनीवे बता देते हैं, इनडायरेक्ट ऑफ्थैल्मोस्कोप की लाइट ज्यादा तेज होती है तो वो थोड़ी बहुत ओपेसिटी को पियर्स करके चली जाती है, डायरेक्ट की नहीं होती, तेज होती है. ठीक है. सो अगर इनडायरेक्ट से दिख रहा है तो लेस डेंस है. और विजुअली सिग्निफिकेंट इनसिग्निफिकेंट है अगर वो 3 millimeter से छोटा है और ब्लू डॉट टाइप की पंक्टेट ओपेसिटीज है इधर उधर. हम बच्चे में विजुअल एक्विटी नहीं असेस कर सकते. अब बच्चा छोटा सा गोदी में आया, हम उसको नहीं, हाँ ये बताओ ए लिखा है बी लिखा है, वो छोटा बच्चा ए, तो हम लोग बेहोशी हो जाएंगे ना, इतना छोटे बच्चे को कैसे आता है. सो वी कैनॉट असेस विजुअल एक्विटी इन अ स्मॉल चाइल्ड, बट देर आर वेज बाई विच वी कैन असेस. हाउ वी कैन कवर द, सपोजिंग उसको एक आंख में कैटरैक्ट है, ठीक है, और बच्चा एकदम नॉर्मल है, ठीक है, आप उसकी अच्छी आंख को कवर कर दीजिए. ही विल इमीडिएटली डू दिस एंड ही विल क्राई एंड ही विल शेक हिज, ही विल ट्राई टू बिकॉज ही कैन नॉट सी. इफ ही हैज कैटरैक्ट एंड यू हैव कवर्ड एंड ही स्टिल क्वाइट कंफर्टेबल एंड यू आर शेकिंग योर कीज और सम कलरफुल पेन एंड ही इज लुकिंग एट इट, दैट मीन्स ही हैज सम विजन. दूसरी चीज, माँ को देखता है कि नहीं, जब माँ बोलती है तो वो आंख घुमा रहा है, देख रहा है कि नहीं. ऑल दीज थिंग्स यू कैन सी. वी पी इज, अब तो मैंने हटा दिया स्लाइड. I cannot go back on this. He taught me, but I can't. Oh, there's an arrow here. I can go back. He didn't teach me the arrow. He taught me some advanced technique. Ninja technique. Anyway, so VEP is a test by which we can assess the entire integrity of the visual pathway. So, hume pata chal jayega ki usko matlab dikh raha hai ki nahi. एसोशिएटेड ऑक्यूलर पैथोलॉजी देखना चाहिए कि कहीं उसका कॉर्निया क्लियर है कि नहीं, ग्लोकोमा तो नहीं हो रहा है साथ में, माइक्रोफ्थैल्मस मतलब स्मॉल आई तो नहीं. ये सब सिस्टमिक इन्वेस्टिगेशन ये आप लोग को लिखने पड़ेंगे अगर कंजेनिटल कैटरैक्ट पे शॉर्ट नोट आएगा, प्लीज नोट देम डाउन. सीरोलॉजी फॉर इंट्रा यूट्राइन इन्फेक्शन, टॉर्च टेस्ट कराएंगे. टॉर्च का क्या है फुल फॉर्म? हु विल टेल मी? टॉर्च टेस्ट. अरे अभी तो पास करके आयो भाव. Very good. What's your name? Sorry? Cheshta. Very good. Are you the topper? Yeah? Oh my God. Baki kisi ko torch test nahi aata hai. Like, please. Like, you guys just passed pathomicro, na? Have you or not? Pathomicro ka exam nahi hua hai tum log ka? Ho gaya hai na? Achha, you didn't pass because 70 people failed. Now I know why. चेष्टा वेरी गुड. एटलीस्ट एक बच्चे ने तो अपना एक झंडा ऊंचा रखा है इस बैच का. वेरी गुड चेष्टा. सी हाउ आई गेस्ट शी इज द टॉपर. आई डिडंट आस्क दक्ष वेदर ही इज द टॉपर और दक्ष था क्या नाम था उसका, तुम्हारा नाम था. दो यू लुक लाइक अ टॉपर ऑल्सो, दैट गाय जयवर्धन. आई डिडंट आस्क हिम इफ ही इज द टॉपर और नॉट, दो ही कुड बी. भैया आई एम नॉट सरप्राइज 70 बच्चे फेल हो गए. तुम लोग को टॉर्च टेस्ट नहीं आता है अगर पैथो नहीं पढ़ी और पास हो गए हो, ठीक है ना, बिना पढ़े. मैं बोलूंगी अब से पढ़ लो क्योंकि IENT और PSM में पढ़ाई बहुत कम है, तो आपके पास फुर्सत बहुत ज्यादा रहेगी. आप लोग अब से पैथो पढ़ लीजिए. अगर पैथो और फार्मा नहीं आता है, यू कैन नेवर बी अ गुड डॉक्टर. यू नीड टू नो पैथो एंड फार्मा, दीज टू सब्जेक्ट्स. पैथो इज सो इंटरेस्टिंग ऑल्सो. डोंट गो इन टू द टिश्यू वाला डिटेल, बट एटलीस्ट नो द पैथोजेनेसिस ऑफ डिजीज, तो आना चाहिए.
यूरिन एनालिसिस करेंगे, तो ये तो सीरोलॉजी हो गया. ऑल्सो हम लोग फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेंगे, क्योंकि आई टोल्ड यू हाइपरग्लाइसीमिया. सीरम कैल्शियम लेवल्स टेस्ट करेंगे, क्योंकि हाइपोकैल्सीमिया से हो जाता है. फॉस्फोरस भी टेस्ट कर लेंगे, क्योंकि कैल्शियम फॉस्फोरस का एक कुछ रेशियो रहता है. गैलेक्टोकाइनेज, बिकॉज गैलेक्टोकाइनेज डेफिशिएंसी से हो जाता है. अमाइनो एसिड्स यूरिन में देखेंगे, अगर आ रहे हैं तो लोए सिंड्रोम है, यही सब है. ठीक है, और हम लोग पीडियाट्रिक एक रेफरेंस जरूर करा लेंगे, बिकॉज हो सकता है कोई ऐसा सिंड्रोम हो, जैसे डाउन सिंड्रोम है, हमें पता चल जाएगा. मे बी कोई ऐसा सिंड्रोम है विच अ पीडियाट्रिशियन विल बी एबल टू बेटर आइडेंटिफाई, जिसमें मे बी सिर्फ हेपेटोमेगली हो रही है ना, हमसे मिस हो गया बिकॉज आई डॉक्टर्स. ठीक है, कूल ब्रांच नो सोफिया, है ना. सो पीडियाट्रिक रेफरेंस. Surgery is the treatment of choice to prevent amblyopia from developing. Now I don't need to explain amblyopia. Unilateral dense cataracts require urgent surgery within days to prevent stimulus deprivation amblyopia. Stimulus deprivation means aankh mein light nahi pad rahi hai. Bilateral dense cataracts require early. Somehow pata nahi kyun aisa hota hai ki agar bacche ke ek aankh mein cataract hai aur dusri theek hai to bahut hi डीप एम्ब्लायोपिया हो जाता है. और अगर दोनों में कैटरैक्ट है, और खास करके इतना कि मतलब एकदम ही टोटल एकदम डेंस नहीं है, है लेकिन उतना भी डेंस नहीं है, तो उतना एम्ब्लायोपिया नहीं होता है. हाँ, अगर बहुत ही डेंस कैटरैक्ट है तो होगा ही एम्ब्लायोपिया. पार्शियल कैटरैक्ट सर्जरी में बी डिफर्ड. ओपेसिटी टू बी मॉनिटर्ड, मे बी ट्रीटेड नॉन सर्जिकली विथ प्यूपुलरी. आपको लग रहा है कि उतना ज्यादा कैटरैक्ट नहीं, सेंटर में छोटा सा है, तो आप थोड़ा सा एक प्यूपल को डायलेट करने के ड्रॉप्स दे सकते हैं, या साइड से लाइट चली जाएगी. ठीक है, एटलीस्ट बच्चे को एम्ब्लायोपिया नहीं होगा. क्यों हम सर्जरी डिफर करना चाहते हैं? छोटा बच्चा है, पकड़ के मतलब एनेस्थीजिया दे के कर देनी चाहिए सर्जरी, क्यों नहीं हम करते हैं? कोई सोच सकता है ये बात? ऐसे तो मैंने बोला है कि वो तुरंत करनी चाहिए यूनिलैटरल डेंस कैटरैक्ट में, बायलैटरल डेंस में भी काफ़ी जल्दी कर देनी चाहिए, बट अदरवाइज हम लोग थोड़ा वेट करते हैं. क्यों? बस तुमने एनेस्थीजिया बोला, मैं ऐसा सोच लेती हूँ, मान लेती हूँ. एनेस्थीजिया की रिस्क होती है ना, एनेस्थीजिया जीए देना छोटे बच्चे में, इट इज फुल ऑफ रिस्क, है ना. आप अपना सोचिए, आपका अपना छोटा सा बच्चा, आप उसको जीए में डालना चाहेंगे? नहीं डालना चाहेंगे. तो तुमने एनेस्थीजिया बोला, वेरी गुड. और छोटे बच्चे की आंख का साइज बराबर होता है बड़े लोगों जितना? कभी देखा है छोटा सा बच्चा और बड़ी बड़ी आंखें? अगर हमने, अच्छा चलो तुम लोग के लिए बहुत ज़्यादा हो जाएगा ये. टेक्निक ऑफ कैटरैक्ट सर्जरी, एंटीरियर कैप्सुलोरेक्सिस, मतलब हम एंटीरियर कैप्सूल को गोल काट के निकाल देते हैं, फिर जो लेंस मैटर है उसको रिमूव कर देते हैं. ये सारी सर्जरीज आप लोग जब थोड़ा सा एडवांस्ड हो जाएंगे नॉलेज में, तो बेटर समझ पाएंगे. अभी आप बस समझ लीजिए कि एंटीरियर कैप्सूल निकाल दिया, लेंस मैटर सारा एस्पिरेट कर लिया या रिमूव कर दिया, जैसे भी. पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस किया, एंटीरियर विट्रेक्टमी, थोड़ा सा एंटीरियर पार्ट ऑफ विट्रियस को भी हटाते हैं, ठीक है, और फिर इम्प्लांटेशन कर देते हैं. पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस से आप लोग क्या समझते हैं? अभी तो मैं कह रही थी कि पोस्टीरियर कैप्सूल पे हम लेंस रखेंगे, अब मैं एंटीरियर कैप्सुलर एक्सिस को कह रही हूँ कि एंटीरियर कैप्सूल काट के निकाल दी, तो पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस मतलब पोस्टीरियर कैप्सूल काट के निकाल दी, तो लेंस कहाँ रख रहे हैं? पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस ना मतलब हम लोग पोस्टीरियर कैप्सूल पे एक छोटा सा छेद बनाते हैं, ठीक है, छोटी सी करते हैं, और लेंस को जो बाकी बची पोस्टीरियर कैप्सूल है उस पर रखते हैं. पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस इन माय 21 ईयर्स ऑफ ऑफ्थाल्मिक करियर आई हैव नेवर डन. इट्स अ वेरी डिफिकल्ट प्रोसीजर टू डू, सर्जन्स डू इट, आई हैव नेवर इवन अटेम्प्टेड इट, बिकॉज आई ऑलवेज फील बेटर टू बी सेफ देन सॉरी. आपने पोस्टीरियर कैप्सूल में छेद बनाया, पीछे से विट्रियस भल्ले से आ गया, अब आप ना लेंस डाल पाएंगे, कैप्सूल पूरी फट गई, आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे. उससे अच्छा है कि आप डाल दीजिए और बाद में पोस्टीरियर कैप्सुलर एक्सिस या लेजर से कर दीजिए. आई फील दैट सेफर, जब बच्चा थोड़ा मतलब बैठने लायक हो जाए. हम क्यों पोस्टीरियर कैप्सूल पे छेद बनाने की बात कर क्यों रहे हैं? कैन एनीवन टेल मी? बिकॉज देयर इज समथिंग कॉल्ड आफ्टर कैटरैक्ट. आफ्टर कैटरैक्ट मींस जब हम कैटरैक्ट सर्जरी कर दें, खास करके बच्चों में, ऐसे ये बड़ों में भी होता है, जो थोड़े बहुत इक्वेटोरियल या प्री इक्वेटोरियल एपिथीलियल सेल्स बच जाते हैं,
पूरा आपने निकाल दिया, पूरा वॉश आउट कर दिया, अच्छे से क्लीन कर दिया, पर बच जाते हैं थोड़े बहुत. उनका एक अबॉर्टिव सा अटेम्प्ट होता है टू मेक दीज न्यू लेंस फाइबर्स. और ये न्यू लेंस फाइबर्स कहाँ पे फिर ग्रो करते हैं या क्या किस चीज़ का सपोर्ट लेते हैं? पोस्टीरियर कैप्सूल का. सो दिस अबॉर्टिव अटेम्प्ट एंड दिस अटेम्प्ट इज मच स्ट्रॉन्गर इन चिल्ड्रन दैन इन ओल्ड पीपल. बच्चों में ये आफ्टर कैटरैक्ट, इसको आफ्टर कैटरैक्ट बोलते हैं, ठीक है. प्लीज डोंट यूज द टर्म सेकेंडरी कैटरैक्ट, दैट्स समथिंग टोटली एल्स. तो ये जो आफ्टर कैटरैक्ट बनता है ये पोस्टीरियर कैप्सूल को ओपेक कर देता है. तो बच्चे की आपने इतनी अच्छी सर्जरी की और उसको साल भर बाद कुछ नहीं दिख रहा है, धीरे धीरे होता है ये, 1 ईयर 2 ईयर्स, ठीक है. तो इसीलिए पोस्टीरियर कैप्सूल में बीच में छेद कर देते हैं कि कितना भी आफ्टर कैटरैक्ट बने वो बीच के एरिया में ना बने. दिस पार्ट आई इज बियॉन्ड माई. वो पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस आर पोस्टीरियर कैप्सुलर ओपेसिफिकेशन विच आई जस्ट टोल्ड यू विच इज आफ्टर कैटरैक्ट. क्रॉनिक यूवियाइटिस, ठीक है, बच्चों में यूवियाइटिस हो सकता है. तो पूरा मेम्ब्रेन बन जाएगी प्यूपल के ऊपर, आप लोग यूवियाइटिस पढ़ चुके हैं. कभी कभी ग्लोकोमा हो जाता है. देखिए आप छोटी सी आंख में ऑपरेट कर रहे हैं तो ग्लोकोमा हो सकता है. फॉर दिस पार्ट, ये जो लिखा था कि हम अंडर करेक्ट करते हैं, मैं जब आयल पावर कैलकुलेशन बताऊंगी सो चेष्टा यू कैन रिमाइंड मी, देन मैं ये पार्ट अभी ना एक्सप्लेन करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड. एंड कभी कभी लेट कॉम्प्लिकेशन रेटिनल डिटैचमेंट हो सकता है, ठीक है. तो आप लोग को इस सारे कॉम्प्लिकेशंस में से अगर मैं आपसे बोलूं एक याद रखिए, तो आपको आफ्टर कैटरैक्ट या पीसीओ, पोस्टीरियर कैप्सुलर ओपेसिफिकेशन याद रखना चाहिए, ठीक है. ये एक जरूर याद रखिएगा, क्रॉनिक यूवियाइटिस, ग्लोकोमा एंड आरडी. सो विजुअल रिहैबिलिटेशन, अगर आपने लेंस डाल दिया आंख में, वेरी गुड, बच्चे को दिख रहा है. अगर नहीं डाल पाए तो आप उसको चश्मा दे सकते हैं या कॉन्टैक्ट लेंस दे सकते हैं. अगर बच्चे को आपने IOL डाल दिया लेकिन उसका विजन नहीं इम्प्रूव कर रहा है, मतलब वो आई एम्ब्लायोपिक थी, एम्ब्लायोपिक आई को ठीक करने का, एम्ब्लायोपिक आई का अदर टर्म इज लेजी आई. लेजी आई इज अ कॉमन लेमैन्स टर्म विच वी यूज फॉर एम्ब्लायोपिक आई. एंड लेजी लोगों को कैसे ठीक किया जाता है, उनसे जबरदस्ती काम करवा के. सो एम्ब्लायोपिक आई को भी वैसे ही ठीक किया जाता है, दूसरी गुड आई को पैच कर दिया जाता है. एंड द चाइल्ड इज फोर्स टू सी विद दिस आई, ठीक है, लेकिन द पैच इज नॉट कंटिन्यूअस, अदरवाइज दिस आई विल बिकम एम्ब्लायोपिक. ओके, सो इंटरमिटेंट पैचिंग की जाती है, उसका एक शेड्यूल होता है विच इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ दिस लेक्चर. बट जस्ट रिमेंबर कि हम या तो IOL डाल देंगे, IOL नहीं डाल पाए तो चश्मा देंगे या कॉन्टैक्ट लेंसेज देंगे. बायलैटरल कैटरैक्ट इफ एकिया है अगर बच्चे में तो ही चश्मा दे सकते हैं, यूनिलैटरल में कभी नहीं दे सकते हैं. बहुत ही जो इमेज, जो बिकॉज चश्मे के लेंस से ना इमेज साइज बहुत बड़ा हो जाता है, तो इमेज साइज में इतना डिफरेंस होगा कि बच्चे को डिप्लोपिया हो जाएगा. तो रिमेंबर यूनिलैटरल कैटरैक्ट सर्जरी के बाद हम स्पेक्टिकल्स नहीं दे सकते, बायलैटरल में इफ एकिया में दे सकते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस दे सकते हैं, और अगर एम्ब्लायोपिया है तो ऑक्लूजन थेरेपी करेंगे. दैट्स द एंड ऑफ द लेक्चर.